वेलकम टू सुदन सीएनजी। होंडा सिटी है 2016 की। इसमें 1 महीने पहले सीएनजी लगा है और ये गाड़ी में जब से सीएनजी लगा है तब से झटके आ रहे हैं। गाड़ी मिसिंग कर रही है, वाइब्रेशन हो रही है। अभी हम आपको दिखाएंगे। इसका हमने अभी चेक किया, इसके प्लग का हम लोग को प्रॉब्लम लगा, दूसरा टोटल बॉडी का लगा। तीसरा इसमें IGR वॉल नहीं लगाया जो अपग्रेड करना रहता है। ये हम अभी अपग्रेड करेंगे। कस्टमर से हमने बात किया है, कस्टमर बताएंगे गाड़ी में प्रॉब्लम क्या है और क्या प्रॉब्लम आ रही है। भैया नमस्कार। एक्चुअली आइडल पे ना फुल वाइब्रेट कर रही है। हाँ, जैसे ही थ्रॉटल स्पीड में छोड़ता हो तो झटका ले लेती है हल्का सा गाड़ी। अच्छा। और आपने जब से CNG लाया तब से ये दिक्कत आपको आ रही है? हाँ। कितना 1-1.5 महीना हो गया आपको? 1 महीना 1000 किलोमीटर चलाया भी मैं उसमें, ऐसे ही चलाया। मतलब और बार उसके पास गया तो बोलता है ऐसी चलेगी गाड़ी, ऐसी चल रही है। और अभी आप हमारे पास कैसे आए हो? मैं यूट्यूब से देख के रिसर्च करके क्या प्रॉब्लम है वो सब देख के आया हूँ। और आपको लगता है यहाँ पर काम होएगा? हम लोग के लिए भी एक चैलेंजिंग है और हम लोग चैलेंजिंग काम करते हैं, उसका ही वीडियो बना के डालते हैं। हम लोग ऐसा रैंडम नहीं डालते कोई भी। हम लोग जो गाड़ी में प्रॉब्लम आ रहा है वही गाड़ी का हम लोग वीडियो बना के डालते हैं, जो सॉल्व नहीं हो रहा है। अभी आप 1 महीने से चला रहे हो, आपको वही दिक्कत आ रही है, बराबर है ना? अब ये गाड़ी हम जब पूरा काम करेंगे फिर आपसे पूछेंगे गाड़ी आप भी और पहले में क्या फ़र्क है। और ये गाड़ी आपकी ऑटोमेटिक है, ऑटोमेटिक, बराबर ना? अब देख सकते हैं हम लोग ये गाड़ी का ही अभी हम काम चालू कर चुके हैं और अब करने के बाद आपको बताएंगे आगे। आप हमारे साथ जुड़े रहें और कोई भी गाड़ी हो आप हमारे पास लेके आओ, मैं आपको सॉल्व करके दूंगा। थैंक यू।